मैच नंबर 29। आज मैच होने वाला है होबार्ट वर्सेस थंडर का। पिछला मैच इनका हो चुका था देखो अबेंडन, बट इन्होंने दोबारा से रीस्केड्यूल वाला मैच कर दिया जो आज का मैच होने वाला है होबार्ट वर्सेस थंडर का। और ये मैच खेला जाएगा होबार्ट में, ये जो होम ग्राउंड रहने वाला है होबार्ट में रहने वाला है। तो आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ग्रैंड लीग में किसे लेना है, किसको ड्रॉप करना है, स्मॉल लीग में कितने पैसे लगाने हैं, हाई इन्वेस्ट करना है, लो इन्वेस्ट करना है, मीडियम इन्वेस्ट करना है, ये सारी की सारी चीजें मैं वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आज का मैच अभी बता रहा हूं, जो आज का मैच होने वाला है महा जैकपॉट मैच होने वाला है, आज का एमजे होने वाला है आज। और आज ज्यादा से ज्यादा आप फोकस करना कि ग्रैंड लीग खेलो, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा मैच रहने वाला है। स्मॉल लीग के लिए तो देखो है ही मैच बढ़िया। उससे पहले देखो आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर रखा है। क्योंकि अभी तक अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आपको टीम कैसे मिलेंगी, यहां पे आपको स्मॉल लीग की टीम मिलेगी, डेली फ्री गिव अवे। इस वाली वीडियो में भी गिव अवे होने वाला है 1000 रुपए का, और 1000 रुपए का एक जने के लिए नहीं, सबके लिए 1000 रुपए का। उसके बाद आपको मिलेगी स्मॉल लीग की टीम, पर्सनल गाइडेंस, सारी की सारी चीजें मिलेंगी फैंटेसी किंगडम पे। तो जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में मैंने पिन कर रखा है, जैसे टैप करोगे जाके जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो अब बात करते हैं ग्राउंड की। अब होता है खेल स्टार्ट कि ग्राउंड की पिच रिपोर्ट क्या है। होबार्ट में एवरेज स्कोर जो है 150 से लेके 160 है। हाईएस्ट टोटल की मैं बात करूं 213 है, लोएस्ट टोटल की अगर मैं बात करूं 60 है। और अब देखो ये समझना, अगर आपने ये चीज समझ ली वेन्यू के स्टैट्स और यहां पे क्या होता है, ऑलमोस्ट आप ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों एक तरफा जीत जाओगे। टोटल मैच 78 हुए हैं। बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम जीती है 40 बार, बैटिंग सेकंड करते हुए जीती है 38 बार। तो मतलब ना तो चेस को एडवांटेज है ना डिफेंड को एडवांटेज है, जो टीम अच्छा खेलेगी उसको एडवांटेज है, ठीक है। दूसरी चीज पैटर्न देख लेते हैं। 150 से नीचे 16 बार बना है, 150 से लेके 170 बना है 28 बार, 170 से लेके 190 बना है 24 बार, और 190 से ऊपर बना है 9 बार। तो मतलब क्या है भाई, ये होने वाला है हाई स्कोरिंग ग्राउंड। और होबार्ट की बाउंड्रीज भी छोटी हैं, यहां पे स्विंग भी कम होती है, यहां पे स्पिन थोड़ी सी ज्यादा हो जाती है स्विंग से। बट एक चीज है, इस ग्राउंड पे जो स्कोर होने वाला है वो 170 से लेके 180 तो बनने ही वाला है। तो आज बैट्समैन का गेम रहने वाला है। अब कौन से बैट्समैन होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले हेड टू हेड की अगर मैं बात करूं, इनके बीच में 20 मैच खेले गए हैं, जिसमें से 12 मैच होबार्ट ने जीते हैं और 8 मैच जीते हैं थंडर ने। आज कौन जीतेगा, अगर आपको ट्रेड करनी है, मेरी प्रेडिक्शन बोलती है कि आज का मैच जीतेगी होबार्ट ह्यूरिकेन्स। तो आप जाके ट्रेड कर सकते हो होबार्ट ह्यूरिकेन्स पे। चलो भाई अब देखते हैं क्या होने वाली है सिडनी थंडर की प्लेइंग 11। सबसे पहले मैं बात करूंगा, डेविड वार्नर और सैम कॉन्टास की वापसी आ चुकी है, टेस्ट से ये जीत के आ चुके हैं अपना बीजीटी। उसके बाद आएंगे मैट गिग्स, उसके बाद आएंगे ओलिवर डेविस, सैम बिलिंग, क्रिस ग्रीन और डैन क्रिस्टन। ये बूढ़ा अभी तक खेल रहा है बूढ़ा। और बहुत सारे चेंजेस हैं आज के मैच में। उसके बाद नेथन मैक एंड्रू की वापसी हो चुकी है, टॉम एंड्रयूज, उसके बाद मोहम्मद हसनैन की भी वापसी हो चुकी है, पहला मैच अपना खेलने जा रहे हैं। और वैस अगर काफी सारे चेंज करे हैं थंडर ने, क्योंकि इनके जो 2 प्लेयर थे ना वो तो आपस में भिड़ के इंजरी होके पूरा टूर्नामेंट से चले गए। एक था डैनियल सैम और दूसरा था कैमरॉन मैनक्राफ्ट। बहुत तगड़ी इंजरी हुई थी, वो तो शुगर मानो बच ही गए बस वो। चलो भाई अब देखते हैं ये कैसा परफॉर्म करते हैं ग्राउंड पे, होबार्ट ह्यूरिकेन्स के खिलाफ कैसा खेलते हैं और इनकी रीसेंट परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। डेविड वार्नर एक मैच में इनके खिलाफ 0 रन है। वेन्यू की बात करूं 7 मैच में 291 रन है, 48 की एवरेज है। और रीसेंट परफॉर्मेंस तो बहुत ही भयानक है, 50, 49, 86, 19, 17। ये इसलिए दिखा रहा है कि मुझे आईपीएल में क्यों नहीं लिया, दिखा रहा है। अच्छी बात है, अगर कहीं रिजर्व प्लेयर की जगह बची, कहीं से कुछ हुआ इंजरी वगैरह, तो डेविड वार्नर आईपीएल खेल सकता है। तो मैं बोलूंगा भाई डेविड वार्नर को रखो, क्योंकि ये अपने आप को प्रूफ कर रहा है। आज भी 30-40 रन 20-30 रन मार देगा, अच्छी फॉर्म में चल रहा है। डेविड वार्नर अच्छी चॉइस है। सैम कॉन्टास आज तक इनके खिलाफ नहीं खेला, ग्राउंड पे नहीं खेला। ये तो रीसेंट परफॉर्मेंस है, 23/60 बीजीटी वगैरह की रीसेंट परफॉर्मेंस है। बट ये बीबीएल में भी अच्छा परफॉर्म करता है। बट देखो क्या है ना, हिट एंड मिस प्लेयर है, हिट एंड मिस भी नहीं बोलूंगा, थोड़ा समझदार प्लेयर है। बट इसकी जगह मैं क्या बोलूंगा कि आप एक बॉलर ज्यादा लो, क्योंकि बॉलिंग सबसे जो अच्छी लग रही है ना दोनों टीमों में अगर देखी जाए तो वो होबार्ट की अच्छी है। उधर बड़े बड़े बॉलर्स हैं, तो मुझे नहीं लगता इतने ज्यादा ये भी स्कोर कर पाएगा। उसके बाद आते हैं मेरे दोनों फेवरेट कीपर, जिन्हें मैं जिंदगी में कभी नहीं लेता और ना आपको सजेस्ट करता। सबसे पहले सैम बिलिंग, स्टैट्स देखने की जरूरत नहीं है, और गिग्स की भी, दोनों की स्टैट्स देखने की जरूरत नहीं है। इन्हें तो मैंने बोल रखा है भाई पूरा टूर्नामेंट छोड़ो,
एक दो मैच आएगा, ये देखो एक मैच आया था बेचारे का 5 मैच में से भी, और इसका भी एक मैच आया था 5 मैच में से। 10-10 करके 2-2 बार चलेंगे और आपको प्रॉफिट ही कराएंगे। आज बताऊंगा कीपर में किसे लेना है, इन दोनों को कम ही ट्राई करना, और ग्रैंड लीग में किसे ट्राई करना है तो सैम बिलिंग को कर लेना, गिग्स को मत ही करना, ठीक है। चलो अब बात करते हैं जो इनका मिडल ऑर्डर है। सबसे पहले ओलिवर डेविस, 6 मैच में 136 रन है, 28 की एवरेज है, 2 मैच में 65 रन है, रीसेंट परफॉर्मेंस 10-10, 0, 47, 23। आज अगर डेविस फर्स्ट बैट करेगा तो इसे ग्रैंड लीग में जरूर लेना, इसकी हाई पॉसिबिलिटी अच्छी है कि इसकी पारी आ जाए, फर्स्ट बैटिंग में से जरूर रखना। उसके बाद क्रिस ग्रीन, 11 मैच में 6 विकेट है, 5 मैच में इस ग्राउंड पे कोई विकेट नहीं है, इस ग्राउंड पे पिछले मैच में कोई विकेट नहीं, उससे पहले 3, 1, 0 और 1। क्रिस ग्रीन बैटिंग भी अच्छी करता है, बॉलिंग भी अच्छी करता है, फील्डिंग भी अच्छी करता है। ग्रैंड लीग के लिए वीसी का अच्छा ऑप्शन है, पूरे 4 ओवर 22 के फिक्स हैं, और प्लस अगर इसकी बैटिंग भी आई तो बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस दे देगा, तो क्रिस ग्रीन हमारा कांस्टेंट प्लेयर हो जाता है। और एक चीज और अच्छी है ठंडर की, 5 ही बॉलिंग ऑप्शन होते हैं इनके पास, तो जो 4 ओवर करता है हमेशा 1-2 विकेट तो वो ले जाता है फर्स्ट बॉलिंग में। डैन क्रिश्चियन की बात करूं, 16 मैच में 276 रन, 10 विकेट, बहुत पुराना चावल है। 24 मैच में 365 रन, 18 विकेट, पिछले मैच खेला था 23 रन 1 विकेट। अगर आज ये फर्स्ट बॉल करेगा ना, ये तो वीसी के लिए भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि इसके ओवर ही नहीं कटेंगे, पूरे 4 ओवर डालेगा, प्लस बैटिंग से भी अच्छी परफॉर्मेंस देगा, तो वीसी के लिए भी ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में बहुत अच्छा ऑप्शन है। मोहम्मद हसनैन का पहला मैच होने वाला है, 2 मैच में 1 विकेट है, वेन्यू पर अभी तक खेला नहीं है, रिसेंट परफॉर्मेंस बस 1 रुपए का आदमी है पाकिस्तान का, 1 से ज्यादा ऊपर ये विकेट ही नहीं ले रहा। बट हाँ, ये बंदा स्मॉल लीग में आज मेरे लिए ट्रम्प बन सकता है। कब? तब पहले थंडर बॉल करेगी, ठीक है। आज बॉलर बहुत बड़े बड़े हैं, चॉइस करना मुश्किल है कि किसको लेना है किसको नहीं लेना है सेम बैट्समैन में, तो बैलेंस टीम आज बनानी बहुत जरूरत है। बैलेंस टीम नहीं बनेगी तो एक तरफा लॉस होगा, बट हमें क्या करना है, बैलेंस टीम बनानी है। टॉम एंड्रूज की बात करूं, 1 मैच में 0 विकेट है, वेन्यू पे यहाँ पे 2 मैच में 0 विकेट है, और हर बार ये एक विकेट ले जाता है। तो ग्रैंड लीग में देखो बहुत सारे प्लेयर हैं आज, यहाँ पे स्पिन कम हो रही है, और मैं बोलूंगा इसे ड्रॉप करो, स्पिन भी कम हो रही है, ठीक है। उसके बाद ट्रम्प प्लेयर आ चुका है हमारा, स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग का ट्रम्प प्लेयर नेथन मैकएंड्रू, चाहे पहले बॉलिंग करे बाद में बॉलिंग करे, ये हमारा होने वाला है स्टंप प्लेयर। 8 मैच में 7 विकेट है, वेन्यू पे 3 मैच में 1 विकेट है, स्टैट्स एकदम खराब है, रीसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो 1-2 मतलब हाँ कम ही विकेट है, बट आज मेरा ट्रम्प प्लेयर रहने वाला नेथन मैकएंड्रू, मुझे पता है जी हमें जिता के देगा। और वैसा अगर 9 मैच में 9 विकेट, 4 मैच में 5 विकेट, वेन्यू पे रीसेंट परफॉर्मेंस 1-0, 3-3-1, हमेशा विकेट लेता है बंदा, 1-2 विकेट तो उसकी कहीं नहीं गई। तो वैसा अगर हमारा हो जाता है कांस्टेंट प्लेयर। चलो भाई अब देखते हैं जो मुझे टूर्नामेंट की बहुत अच्छी टीम लगती है, मतलब मेरी फेवरेट में से होबार्ट ह्यूरिकेन्स, बहुत बैलेंस टीम है, परफेक्ट टीम है। मैथ्यू वेड और मिचेल ओवन करेंगे ओपन, फिर आएंगे क्लैप जोएल जिनकी वापसी होने वाली है, बेन मैकडॉर्मेट, फिर आएंगे टिम डेविड, निखिल चौधरी, क्रिस जॉर्डन। उसके बाद यहां से आते हैं स्टैनले, नेथन एलिस, पीटर और रायले मैरिदथ। अब देखो इनके पास बॉलिंग ऑप्शन ना बहुत ज्यादा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और खैर वैसे अब तो बॉलिंग नहीं करता मिचेल ओवन, तो 6 इनके पास बॉलिंग ऑप्शन है। और आज चौधरी जी बॉल करेंगे ही करेंगे, क्योंकि सामने लेफ्टी है। चौधरी जी आज बॉल करेंगे 1-2 ओवर, और चौधरी जी किसके ओवर काटेंगे, ये काटेंगे पीटर के, ठीक है। या फास्टरों में से कोई पिटा, देखो ना तो एलिस के कटेंगे, ना रायली के कटेंगे, ना जॉर्डन के कटेंगे, बैली के कर सकते हैं। अगर बैली पे डांस हो गया अच्छी तरीके से, इस पे कोई चढ़ गया तो इसके ओवर कट सकते हैं। चलो अब इनका देखते हैं होबार्ट वाले कैसा खेलते हैं थंडर के खिलाफ, अपने ग्राउंड पे कैसा खेलते हैं, और इनकी रीसेंट परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। मैथ्यू वेड, कीपर बहुत सारे हैं भाई, आज बहुत सारे, 4-4, 5-5 तो कीपर ऑप्शन है। 14 मैच और एक ही लेना है, कीपर एक ही लेना है, याद रखना आज। उसके बाद 14 मैच में 518 रन है, 40 की एवरेज है इनके खिलाफ, 33 मैच में 692 रन है, 23 की एवरेज है इस ग्राउंड पे, पिछले मैच में 27, उससे पहले 15, 5, 68 और 5। देखो मैथ्यू वेड को भी मैं बोलूंगा ना ही लो, क्योंकि ये आता है बेमतलब हिटिंग करता है, और अब इतना बड़ा प्लेयर नहीं रहा, एज काफी हो गई है। कीपर में अब क्या होगा, सबको तो आपने मना कर दिया, कीपर में किसे लेना है, तो चलो अभी बता देता हूं, बेन मैकडी, क्योंकि 15 मैच में 40 की एवरेज है इस ग्राउंड पे, 450 रन है, 35 मैच में 1000 रन से ज्यादा, 38 की एवरेज है, कीपिंग भी करेगा, और देखते हैं दोनों में से कीपिंग कौन करेगा, वैसे शायद वेड ही करेगा, बट मैं जाऊंगा बेन मैक की तरफ, ठीक है। ये अच्छा प्लेयर है, इस ग्राउंड पे भी अच्छा खेलता है। मिचेल ओवन 3 मैच में 10 रन है इनके खिलाफ, 5 मैच में 171 रन है, इस ग्राउंड पे
57 की एवरेज है, शतक भी मारा था इस ग्राउंड पे, 100 भी मारी थी, वही ग्राउंड है, फेवरेट ग्राउंड है, और हर मैच में देखो 33 33 37 110। भाई बढ़िया फॉर्म में, बढ़िया ओपनर है पूरे टूर्नामेंट का, इसे तो छोड़ ही नहीं सकते, एकदम इसे कांस्टेंट प्लेयर हमें रखना ही पड़ेगा। क्लैप जोएल की बात करूं 7 मैच में 149 रन है। वेन्यू की बात करूं 18 मैच में तो 3000 रन के आसपास है, वैसे 3000 रन नहीं होंगे इसके, ये 358 रन होंगे, 23 की एवरेज है। और अगर रीसेंट परफॉर्मेंस की बात करूं एकदम बेकार चल रही है, तो मैं रिस्क बिल्कुल नहीं लेना चाहूंगा। मुझे पता है वैसे अच्छा प्लेयर है, पिछले सीजन अच्छा गया था, ये सीजन इसका पूरा 5 मैचों में से 5 मैचों का फ्लॉप गया है, तो मैं भी ज्यादा नहीं ट्राई करूंगा। जो अच्छे प्लेयर्स चल रहे हैं उन पे ज्यादा फोकस रखो। चलो अब देखते हैं इनका मिडल ऑर्डर। पिछले मैच में भाई, पिछले मैच में जो भी पहले से खैर इनका अबेंडन हो गया था, उससे पिछले मैच में टिम डेविड एक तरफ अपनी टीम को जिता के ला रहा है। अभी बताता हूं, 9 मैच में 141 रन है, 35 की एवरेज है। वेन्यू की बात करूं 25 मैच में 460 रन है, 38 की एवरेज है। और ये जो 62 रन दिख रहे हैं ना, इसमें 6 तो छक्के थे, एक तरफा हारा मैच एक तरफा इसने जिताया था। तो बोल रहा हूं आज भी टिम डेविड को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लिया करो, इसे 10-15 बॉल खेलनी होती है, कैच जरूर पकड़ता है, फर्स्ट बैटिंग में तो खास तौर इसे जरूर ट्राई करे करो, ठीक है। रीसेंट परफॉर्मेंस भी अच्छी खासी चल रही है, जब जो मौके मिल रहे हैं बंदा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। निखिल चौधरी एनसी की बात करूं, एक मैच में 2 विकेट है, 7 मैच में 118 रन भी है, 4 विकेट भी है। देखो 22 रन 0 विकेट, 42 रन 1 विकेट, 20 रन 1 विकेट। छुपा रुस्तम है, हर बार पॉइंट दे रहा है, फिर भी लोग नहीं ले रहे हैं। मैं निखिल चौधरी को आज टीम में रखूंगा, इसकी बैटिंग भी आएगी, बॉलिंग भी करेगा, अच्छा प्लेयर है निखिल चौधरी, ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में रखना पड़ेगा। जॉर्डन 3 मैच में 6 विकेट, 10 मैच में 8 विकेट, रीसेंट परफॉर्मेंस 1-3-2-0-0। अगर जॉर्डन की टीम पहले बॉलिंग करती है तो ग्रैंड लीग में वीसी और सी के लिए भी बेस्ट चॉइस है, क्योंकि डेथ में जरूर डालता है, और गलती से लंबा स्कोर वहां से बन गया, आप सबको पता है जॉर्डन बैटिंग कितनी अच्छी करता है, तो बैटिंग से भी अच्छे पॉइंट्स देगा। स्टैनले की बात करूं 10 मैच में 8 विकेट है, वेन्यू में 8 मैच में 11 विकेट है, रीसेंट परफॉर्मेंस 1-2-1-2-1-1। देखो बैली स्टैनले को एक कंडीशन में लेना सिर्फ और सिर्फ, तब ये पहले फर्स्ट बॉल करे, अदरवाइज मैं इसे ड्रॉप कर दूंगा। सेकंड इनिंग्स में इसको ओवर कर सकते हैं, रिस्क नहीं लेते। फर्स्ट इनिंग से मुझे पता है स्टार्टिंग और डेथ में डालेगा ही डालेगा। चलो अब बात करते हैं नेथन एलिस की। 8 मैच में 12 विकेट है, 27 मैच में 37 विकेट है, बेस्ट स्टैट्स हैं इस बंदे के। पिछले मैच में विकेट नहीं आई थी, उससे पहले हर मैच में 1-1 2-2 विकेट ले रहा था। आज बेस्ट कैप्टन बता रहा हूं फर्स्ट बॉलिंग करते हुए, नेथन एलिस को रख दो, 2 से 3 विकेट अभी मेरी प्रेडिक्शन है, पक्का लेगा ही लेगा। अभी ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में बहुत अच्छा कैप्टनसी चॉइस है। पीटर की बात करूं 4 मैच में 2 विकेट है, वेन्यू पे अच्छे रिकॉर्ड्स हैं, 6 मैच में 8 विकेट हैं, 1-2-1-2-0। स्पिनरों में सबसे ज्यादा अच्छे रिकॉर्ड है किसके? पीटर हटजागुलू, तो इसे जरूर आप ट्राई करना ग्रैंड लीग में। रायल एमेरिदत के तो हैं अच्छे स्टैट्स, 8 मैच में 9 विकेट हैं, 28 मैच में 38 विकेट हैं, उससे पहले 1-1-0-3-1। एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाना ग्रैंड लीग में जब पहले होबार्ट ह्यूरिकेन्स बॉल करेगी, सुनना बहुत ध्यान से। सी बनाना नेथन एलिस को, वीसी बना देना रायल एमेरिदत को। मुझे लगता है दोनों मिला के 5 से 6 विकेट आज ये लेंगे, और ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत ऊपर बचाएगा ग्रैंड लीग में। तो ऐसा करके टीम बनाना। अब बात करते हैं गिव अवे की, क्या होने वाला है। जो वीडियो को पहली बार देख रहा है, सबसे पहले बता देता हूं 3 चीजें जरूर कर लेना। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट कैसे करना है, वीडियो लाइक चैनल सब्सक्राइब जरूर करना मेरे भाइयों। आज का मैन ऑफ द मैच कौन बनेगा, सिंपल सा क्वेश्चन है जो हर वीडियो में रहता है। तो मेरे को लगता है नेथन एलिस मेरे को पता नहीं, दिल से आ रहा है 3-4 विकेट लेगा जो मेरे को लग रहा है। ये कितने पॉइंट्स देगा, या तो मुझे लगता है 112 पॉइंट्स देगा, या ये देगा 105 पॉइंट्स। दोनों में से भी जिसका आंसर ठीक हुआ, 2 ऑप्शन है, 2 ऑप्शन आपको दे रहा हूं ताकि और आसान हो जाए। जिसका भी ठीक होगा, जितने भी लोग होंगे 1000 रुपए उनके पास चले जाएंगे हैंड टू हैंड पेटीएम। तो जाओ वीडियो लाइक करो, चैनल भी सब्सक्राइब कर दो, और जल्दी जल्दी कमेंट करना स्टार्ट कर दो। अब देखो कैप्टनसी के लिए 3 चॉइसेस बता रहा हूं, सबसे बढ़िया जो है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं एलिस, जो मैंने आपको बता रखा है, जॉर्डन और ग्रीन, इन तीनों बंदों को बैटिंग भी आती है, बॉलिंग भी आती है, बहुत सिक्योर कैप्टन है ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में। वीसी की अगर मैं बात करूं ओवन, क्योंकि इस ग्राउंड पे इसने अभी 100 भी मारी थी और स्टैट्स भी अच्छे हैं, अगर बल्ला चला तो लंबा चलेगा। रायल एमेरिदत और वार्नर, इसलिए बोल रहा हूं वार्नर की बहुत तगड़ी फॉर्म चल रही है, ये अपने आप को प्रूफ कर रहा है कि मुझे आईपीएल में क्यों नहीं लिया, मुझे खिलाओ। अब देखो भाई, आज बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं प्लेइंग 11 में, बट जो मैंने अभी टीम बनाई है वो ये है। अभी भी बोल रहा हूं टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। ऐसे T20 भी स्टार्ट हो चुका है, ILT T20 भी स्टार्ट हो चुका है, और हमारा BBL तो स्टार्ट हो ही चुका है, और वुमेन्स के भी मैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। दिन के
6-6 8-8 मैचेस। वैसे मैं बीपीएल कवर नहीं करता हूँ, वो बहुत बुरी लीग है। 6-6 8-8 मैचेस हैं, सारे के सारे मैं टेलीग्राम चैनल पे कवर कर रहा हूँ, तो जरूर चैनल पे ज्वाइन हो जाना। और हाँ, ये स्मॉल लीग की टीम है, 2-3 मेंबर में बिंदास जितना पैसा उतना पैसा ठोक के लगाओ, क्योंकि बीबीएल हमारा बहुत तगड़ा चल रहा है। अब टीम की बात करते हैं। कीपर में मैकडरमेट में ले रहा हूं, बैटिंग में वार्नर और ओवन, बस 2 बहुत है। ऑलराउंडर्स में जॉर्डन ग्रीन, निखिल चौधरी, डैन क्रिश्चियन। लॉकी फर्ग्यूसन शायद ये वाला मैच नहीं खेलेगा, तो इसकी जगह मैं आपको बता दूंगा कौन खेलेगा और मैं किसे लूंगा। रायली मेरिडथ, नेथन एलिस और वैस अगर, ठीक है, ये मेरी टीम होने वाली है। लॉकी की जगह लो भी हैंड टू हैंड कर देता हूं, अभी बैली उठा लेता हूं। वैसे तो मेरा सैम कॉन्टास पे भी रिस्क लेने का मन है, या मोहम्मद हसनैन पे भी रिस्क लेने का मन है, वो मैं आपको टॉस पे बताऊंगा। और कैप्टन वाइस कैप्टन भी देखो, उस पर टॉस बनेंगे। जो भी टीम पहले बॉल करेगी ना, ऑलराउंडर और बॉलर उनके कैप्टन वाइस कैप्टन बना दूंगा। तो टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लेना, फाइनल टीम आपको वहीं मिलेगी। मिलते हैं सीधा टॉस के टाइम पे।